welcome back to Travelocon. My name is Zoha and you're watching Travelocon. दो बार बोलने की जरूरत नहीं थी बट कोई बात नहीं. दिस वीडियो इज गोइंग टू बी अ वेरी चिल काइंड ऑफ अ वर्कशॉप वीडियो जिसमें मैं आपकी हेल्प करूंगी लाइक जितना मैं कर सकती हूँ उतना टू बी बेटर कॉन्टेंट क्रिएटर्स. नाउ दिस वीडियो इज नॉट जस्ट फॉर पीपल हु like who have a digital presence but it is for anybody who likes to travel and who wants to travel either full time or you know frequently like other travel bloggers do or for anybody who is trying to build up a digital presence as well. I will do my best to share all my knowledge and experiences in like from this video aur ye ek video nahi hoga, this will be a series of videos kind of a workshop that I am trying to build for you guys and I hope you guys like it. This is the first video jisme I will be talking about things that I wish somebody told me before I left my college for full time content creation. I wish I had these points but it's okay, mere paas koi nahi tha but you guys definitely have me for that matter. To iske alawa bhi agar aapko kuch bhi puchna hai ya you think I have missed on some points you can just comment down below or either agar aapko lagta hai ki aap comment nahi karna chahte ho ki matlab sabko pata chal jayega aap aise kuch you know thode personal questions hai you know about the growth or anything you can always dm me on instagram and I because I look at every message that I have agar aapka relevant question hua to I will definitely either answer you there itself or I'll make a definite like I'll make a proper another video on that. Also this is the first video to abhi have patience because I am going to break down into steps. Main thoda thoda karke aapko explain karungi acche se taki aapke upar bhi zyada heavy na ho jaye and आई थिंक दैट वॉज प्रिटी मच इट जो मैंने मुझे पहले इंट्रो में बताना था एंड या तो टेक्निकल गुरु जी के स्टाइल में आइए शुरू करते हैं. नाउ द फर्स्ट पॉइंट इज टू नॉट बी इम्पेशेंट मतलब डोंट जम्प ऑन टू कॉन्क्लूजन्स ऑन योर ओन. आई नो बहुत ही रैंडम सा पॉइंट लग रहा है बट इट इज सुपर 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 इम्पॉर्टेंट. आई विल टेल यू व्हाई. यू नो जब हम लोग इंस्टाग्राम पे या यूट्यूब पे या जिसको भी जो अच्छे कंटेंट क्रिएटर्स को देखते हैं एंड वी थिंक यार यही तो करना है सिर्फ वीडियो ही तो बनानी है सिर्फ फोटो ही तो खींचनी है ऐसा नहीं होता है. द ऑलवेज रिमेंबर द ग्रास ऑन द अदर साइड ऑलवेज सीन्स ग्रीनर. तो सबसे पहले आप कंक्लूजन्स पे जाने से पहले जॉब छोड़ने से पहले ये सोचो ये करो इनफैक्ट कि अभी जो आप लाइफ जी रहे हो ना उसमें ही स्टार्ट taking smaller steps like start learning photography start you know doing smaller shoots dheere dheere karke hi aap build up karoge. To pehle hi na nayi life mein jump out karne se pehle start like build yourself a little bit because jab aap nayi life start karoge na wo aisa nahi hai ki sab kuch easy hota starting mein har cheez mein aapko adjust karne mein itna time lag jayega ki aap apne skills pe utna focus nahi de paoge. तो इट्स ऑलवेज बेटर टू प्रिपेयर योर सेल्फ इन एडवांस दैन टू रिग्रेट लेटर. तो सबसे पहले आप अपनी जो स्किल्स हैं उनको इम्प्रूव करो. ट्राई टू बिल्ड अ यू नो डिजिटल प्रेजेंस लाइक इंस्टाग्राम. अगर आप फोटोग्राफी करना चाहते हो तो पहले आप इंस्टाग्राम से स्टार्ट करो. स्टार्ट अ पेज आप उसमें अपनी जो भी फोटो यू नो जो भी आप फोटोग्राफी कर रहे हो उसकी पिक्चर्स डालो उसकी रिस्पॉन्स कैसा है एंड डोंट जज योर सेल्फ ऑन द रिस्पॉन्स बिकॉज आप अभी जस्ट स्टार्ट आउट कर रहे हो. ऑलवेज रिमेंबर कि जो बड़े क्रिएटर्स हैं वो अचानक से नहीं बन गए थे उन्होंने भी धीरे धीरे करके ही बिल्डअप किया था. तो हैव पेशेंस एंड जब आपको लगे ना कि हाँ आपकी थोड़ी प्रेजेंस बन गई है यू आर गेटिंग कोलैबोरेशंस एंड पीपल आर रिकग्नाइजिंग यू अ बिट बहुत ज़्यादा नहीं कह रही हूँ मैं देन इट्स टाइम टू टेक द नेक्स्ट स्टेप बिकॉज मैं बता रही हूँ कि क्यों होगा. इसके सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जब आपको एक रिकॉग्निशन ऑनलाइन मिलने लगती है ना बिकॉज यू वांट टू बी अ डिजिटल कंटेंट क्रिएटर और अ डिजिटल नोमैड. तो उसका मेन यही होता है कि आपका मेन सोर्स ऑफ इनकम उधर से ही होता है. तो इट्स ऑलवेज बेटर कि आप जब जॉब कर रहे हो उसके साथ साथ आप एक प्रेजेंस बना ले रहे हो तो आपको साइड इनकम थोड़ी बहुत ही सही मिल रही है एंड जब आप वो कम्प्लीटली उस पर डिपेंड करने लगोगे ना तो यू कैन ऑलवेज अप्रोच पीपल जैसे यू नो जस्ट यू हैव स्टार्टेड आउट यू लाइक पीपल आपको ट्रैवल ब्लॉगर बोलने लगे हैं ठीक है जस्ट थिंक ऑफ इट लाइक दैट. एंड जब आप किसी कंपनी को किसी वेबसाइट को किसी मैगजीन को अप्रोच करोगे ना दे विल सी योर प्रोफाइल दे विल सी दैट पीपल एक्चुअली लाइक योर वर्क दैट योर वर्क इज गुड. तो वो आपको फ्रीलांस जॉब हो गया या यू नो समथिंग वर्क फ्रॉम होम जॉब देने के लिए हिचकिचाएंगे नहीं दे विल बी लाइक कि हाँ इसका काम अच्छा है पीपल आर रिकग्नाइजिंग हिम और हर एंड दे विल गिव यू बेटर फ्रीलांस अपॉर्चुनिटीज ठीक है. तो दिस विल रियली रियली हेल्प यू बिकॉज जब मैंने स्टार्ट आउट किया था आई रिमेंबर मैंने अचानक से छोड़ा था लाइक मैंने आज पेज स्टार्ट किया एंड मैंने दो दिन बाद छोड़ दिया कॉलेज. ऑल्सो आई हैड अदर रीजंस बट स्टिल आई हैड ओनली कॉन्टेंट क्रिएशन टू डिपेंड अपॉन
तो दैट वॉज रियली मतलब मुझे स्टार्टिंग में कुछ समझ में नहीं आ रहा था, मैं उल्टी चीजें हरकतें करती थी. लाइक आई यूज टू आस्क पीपल फॉर फेवर्स, आई यूज टू यू नो रीच आउट अ लॉट ऑफ दिस क्रिएटर्स एंड यू नो आस्क देम टू हेल्प मी आउट, विच आई नो वॉज रॉन्ग इन अ बिट, पर क्योंकि वो ऑब्वियसली नो इस किसी के पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो आपको पर्सनली बैठा के समझाए. एंड दैट्स द रीजन आई एम मेकिंग दिस वीडियो, ताकि ये वीडियो जितने भी लोग हैं जो मेरे जैसे जैसे मैं उस टाइम स्ट्रगल कर रही थी वैसे हैं, तो ये उनको हेल्प कर सके. ठीक है, तो इफ़ यू हैव ऑलरेडी बिल्ड योर प्रेजेंस एंड देन अब आप जॉब छोड़ रहे हो, तो यू कैन ईजिली गेट अ फ्रीलांस वर्क और समथिंग. इसके अलावा व्हाट यू नीड टू डू इज यू हैव टू हैव एक्सपीरियंस. ठीक है, अब लाइक जस्ट फॉर एन एग्जांपल, आप जॉब कर रहे हो एंड यू आर लाइक कॉन्स्टेंटली थिंकिंग ऑफ ट्रैवलिंग फुल टाइम, तो स्टार्ट डूइंग इट धीरे धीरे, लाइक टेक स्मॉलर स्टेप्स, लाइक टेक वन स्टेप एट अ टाइम. आप एक काम करो, आप टेक लीव्स, ओके, आप लीव लो एक हफ्ते की एंड गो फॉर अ बैकपैकिंग ट्रिप, सोलो बैकपैकिंग ट्रिप, बिकॉज तभी आपको रियलाइज होगा कि आपके ऊपर क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं. यू हैव टू कीप योर सेल्फ सेफ, यू हैव टू मैनेज ऑल द मनी एंड ट्राई टू गो इन शॉर्ट बजट. उससे क्या होगा कि यू विल हैव चैलेंजेस दैट यू विल फेस एंड यू विल फाइट देम ऑफ, तो आपको रियलिटी पता चलेगी कि अच्छा ट्रैवलर्स ऐसे ट्रैवल करते हैं. बिकॉज हमारे पास बहुत ज़्यादा ऐसे कुछ भर भर के पैसे नहीं रखे होते घर में कि बोरे में पड़े हैं, निकाला और चल दिया, ऐसा नहीं होता है. वी मेक अ लॉट ऑफ सैक्रीफाइसेस एज वेल, तो आपको एक आइडिया लग जाएगा. और धीरे धीरे जब आप वैसी ट्रिप्स पे जाने लगोगे ना, 3-4 बार जाओगे, तो आपको खुद आइडिया लग जाएगा कि आप उसको एंजॉय कर रहे हो या वो आपके लिए एक टास्क बन जा रहा है. अगर आप एंजॉय कर रहे हो, आपको लग रहा है कि नहीं ये अच्छा है, देन गो फॉर इट, ट्राई डूइंग इट फुल टाइम. पर अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार ये तो क्या मज़े ही नहीं आ रहा है एंड यू नो यू आर मिसिंग दोज लग्जरी एंड एवरीथिंग, तो थोड़ा टाइम और लो, सेव योर मनी फ्रॉम योर जॉब और वट एवर यू आर डूइंग एंड आप जॉब के साथ साथ ही करो. बिकॉज अगर आप फुल टाइम डिपेंड करोगे तो स्टार्टिंग में, एटलीस्ट स्टार्टिंग में तो प्रॉब्लम होती ही है. बिकॉज कहीं कोई भी आपको यू नो जब आप जस्ट स्टार्ट आउट कर रहे हो, तो इतने जल्दी रिकग्निशन मिलने में प्रॉब्लम होती है. अपार्ट फ्रॉम दिस, डू एवरीथिंग यू कैन टू गेन एक्सपीरियंस. आपके पास YouTube वीडियोज़ है भरे पड़े होते हैं, यू नो ट्यूटोरियल्स एंड वर्कशॉप्स एंड एवरीथिंग. जितना अटेंड कर सकते हो, जितना सीख सकते हो उतना करो. इसके अलावा वॉट यू कैन डू इसकी आप वॉलंटियर करो इन हॉस्टल्स, यू नो अबाउट वहाँ पे बहुत सारे ट्रैवलर्स आते हैं, वहाँ के यू नो इन्वायरमेंट को समझने की कोशिश करो जितने अच्छे से आप कर सकते हो. इंटर्नशिप करो ट्रैवल कंपनीज में, रीच आउट टू ट्रैवल मैगजीन्स या ट्रैवल वेबसाइट्स, ट्रैवल पेजेस एंड आस्क देम टू गिव यू सम वर्क, जिससे आप यू नो काम करो. अगर वो पे नहीं भी कर रहे हैं इन द स्टार्टिंग, जस्ट टेक दैट वर्क जस्ट टू गेन नॉलेज एंड टू नो अबाउट द होल कम्युनिटी. इससे क्या होगा, आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा एंड लेटर इन द डे दैट विल डेफिनेटली हेल्प यू. बट इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप हमेशा फ्री में करो. वंस यू हैव बिल्ड योर यू नो योर वर्क इज गुड, इट्स प्रोफेशनल एंड यू आर डूइंग रियली गुड, स्टार्ट मेकिंग मनी आउट ऑफ इट एज वेल. बेसिकली वॉट यू हैव टू डू इज यू हैव टू बिल्ड योर सेल्फ अप. और जो चीज़ें आप सोच रहे हो ना, दैट दीज आर द थिंग्स दैट आई विल डू आफ्टर आई स्टार्ट डूइंग इट फुल टाइम, उन चीज़ों को आप अभी से थोड़ा थोड़ा करके यू नो अप्लाई करना स्टार्ट कर दो अपनी लाइफ पे. तो उससे आपको एक आइडिया मिलेगा कि अच्छा ऐसी लाइफ होगी फुल टाइम करने के बाद. तो आप ना यू विल अडेप्ट टू थिंग्स ईजियर. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, यू नो दैट वेन यू आर स्टार्टिंग आउट फुल टाइम, आपको बहुत सेव करना पड़ेगा पैसा बहुत सारी चीज़ों पर. लाइक मे बी गो आउट विद योर फ्रेंड्स लेस इन द स्टार्टिंग, एटलीस्ट एक बार आप रिकग्नाइज्ड पर्सनैलिटी बन जाओगे, आपके पास काफ़ी कोलाबोरेशन, फ्रीलांस वर्क एंड एवरीथिंग सब आपके पास हो जाएगा. उसके बाद तो आप कुछ भी कर सकते हो. बट यू नो इन द स्टार्टिंग यू नेवर नो कितना टाइम लगेगा. ऑल्सो डू दिस ओनली एंड ओनली इफ यू आर रियली पैशनेट अबाउट डूइंग इट. लाइक अपने आप का यू नो अपने आप को फोर्स मत करो उस चीज़ पर, जस्ट कीप डूइंग इट इफ यू लाइक इट, तो वो इवेंचुअली दैट विल पे ऑफ समडे. एंड एक गोल मत रखो कि 2 साल के अंदर हो गया तो आई विल फॉलो, वरना नहीं. ऐसा मत करो, जस्ट कीप डूइंग इट, एक ना एक दिन वो पे ऑफ जरूर करेगा. एंड इसके अलावा कि आप जब एक बार जॉब छोड़ने का सोच रहे हो ना, उसके पहले ही कलेक्ट ऑल द गैजेट्स एंड एसेंशियल थिंग्स दैट यू नीड लेटर, वो ताकि आपके पास यू नो बाद में ये टेंशन ना रहे कि अभी मुझे पैसे कलेक्ट करने हैं एंड देन मुझे ये खरीदना है एंड देन मुझे और कलेक्ट करना है एंड देन मुझे ट्रैवल करने जाना है. सॉरी, तो आप अब जब देखो, अगर आप जॉब कर रहे हो ना, वो चीज़ उनके लिए पैसे सेव करना आपको शायद ही 1-2 महीने लगेंगे एंड यू कैन ऑलवेज सेव थिंग्स मतलब सेव मनी फॉर दैट.
अगर आप ट्रैवल कर रहे हो तो फ्रीलांस का जो पे ऑफ होता है वो इतना ज़्यादा नहीं होता है, दैट यू कैन सेव अ लॉट ऑफ मनी, यू कैन लिव ऑन दैट एंड यू कैन ट्रैवल एज वेल. तो वॉट यू कैन डू कि आप जो अपने गैजेट्स हैं, मे बी कैमरा हो गया या यू नो कैम्प्स हो गए, ट्रैकिंग गेयर्स हो गए, अ लॉट ऑफ दीज थिंग्स, आप इनको पहले से ही सेव कर लो, जॉब छोड़ने के पहले ये सारी चीज़ें कलेक्ट कर लो, ताकि आपको बाद में वो बहुत ईजी होगा. फॉर एग्जाम्पल, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया था, आई ओनली हैड माई फ़ोन और मैं कुछ टाइम, मतलब काफ़ी टाइम तक, आई थिंक एक साल तक मैंने अपने फ़ोन पर ही सब कुछ शूट किया है, और मैं अभी भी शायद फ़ोन पर ही ज़्यादा करती हूँ, बिकॉज मेरा DSLR कैन नॉट शूट गुड वीडियोज़. तो इट्स ऑलवेज गुड टू इन्वेस्ट इन गुड गैजेट्स अर्लियर दैन टू रेग्रेट लेटर. हाँ, एक बात और कि रिगार्डिंग बीइंग अ कंटेंट क्रिएटर एंड अ डिजिटल नोमैड, इट इज़ अ परफेक्ट बैलेंस. मतलब आपका ये जो बैलेंस रहेगा ना कंटेंट क्रिएशन का एंड डिजिटल नोमैड का, इसको अगर आप बैलेंस करके चलोगे तो आपको बहुत अच्छी ट्रैवल अपॉर्चुनिटीज़ मतलब मिल सकती हैं. जैसे कि डिजिटल नोमैड इज़ बेसिकली समबडी हु वर्क्स ऑन द गो, जो वर्क फ्रॉम होम करता है, फ्रीलांसिंग करता है एंड ट्रैवल करता है. लाइक उसका कोई पर्टिकुलर घर नहीं होता, जस्ट लाइक नोमैड एंड डिजिटल नोमैड. सो दैट एंड कंटेंट क्रिएशन इज समथिंग कि आप कंटेंट क्रिएट करके उससे आप इनकम अपनी संभालते हो, एंड अगर आप ये दोनों चीज़ों को मिला दो ना तो वो काफ़ी अच्छा रिजल्ट होता है. बिकॉज जैसे आई मेक ट्रैवल कंटेंट, मेरा कुछ ऐसा फिक्स नहीं है कि ट्रैवल फोटोग्राफ्स हैं या ट्रैवल यू नो स्टोरीज हैं, आई जस्ट मिक्स एवरीथिंग अप. लाइक ट्रैवल स्टोरीज भी होती हैं, आई लाइक क्लिकिंग पिक्चर्स एज वेल, आई लाइक मेकिंग वीडियोज एज वेल, तो मैं सब कुछ मिला देती हूँ. उससे क्या होता है कि यू विल हैव बेटर ट्रैवल अपॉर्चुनिटीज़. लाइक पीपल विल सी कि अच्छा इसका कॉन्टेंट अच्छा है, एंड देन द होटल्स, द हॉस्टल्स और द होम स्टेज, इवन ट्रैवल ट्रैवल कंपनीज, ट्रैवल मैगजीन्स, दे विल सी योर वर्क एंड इफ दे लाइक इट दे विल इन्वाइट यू कि आप आइए, आप लाइक वी विल गिव यू द ट्रैवल अपॉर्चुनिटी, वो आपको ट्रैवल ट्रिप्स पे लेके जाएंगे एंड दे कैन इवन ऑफर यू वर्क. सो द थिंग इज कि ये दोनों चीज़ का बैलेंस काफ़ी अच्छा होता है, आपको टाइम टू टाइम डिफरेंट यू नो ट्रिप्स मिल जाती हैं, एंड उन ट्रिप्स के अलावा जो आपको टाइम बचता है उन पे आप अपने सेविंग्स से आराम से ट्रैवल कर. सो टू समराइज ऑल द पॉइंट्स जितना मैंने एक्सप्लेनेशन दिया, आई हैव अ लिटिल पीस विच आई विल रीड आउट और मैं ट्राई करूँगी धीरे धीरे पढ़ने का. फोकस ऑन दिस. Build up a community on a particular platform where you are recognized, and when you start getting benefits and when you have enough knowledge and experience of how this all works, you can start doing it full time. This will not only help to be a little on the safer side financially, but also boost you up because you would not be as much worried about being broke or struggling, as you will be having some recognition online which will help you get collaborations easily, and you will have your gadgets to create better content, so it will be more approachable and professional, through which you can also get many freelance opportunities. And the last point, that you will have some amount saved up in case of emergency. If you do this way, you can be a bit relieved while doing it full time, as well as you will have better knowledge about how to make the maximum use of time and money. Coming on to the second point, matlab obviously if you think everything is going to be smooth all along the way, phir se soch lo, because that's not the case, that's not how life is. There will be times when you would not want to do it and just procrastinate, but this thing is going to ruin everything, like all your prior efforts and everything is going to be waste. So please do not procrastinate. If you're willing to do this full time, you might as well consider this at a job, like a job that you love, because if you do it half-heartedly, it's after some time you're going to feel trapped and eventually give up. So before you do it full time, make a habit, or rather a schedule which you follow, so that you do not procrastinate, because being your own boss is all fun until you start being lazy. Now this point is really important, because jaise maine pehle kaha ki agar aapka interest nahi hai is cheez mein utna, aur agar aap soch rahe ho ki aap full time karna cha rahe ho, to ye aapko thodi problem de sakta hai later in the day, because you know aap wo kaam zabardasti kar rahe hoge, to aapko na maza aayega usko create karne mein, na aap usko regularly kar पाओगे. बिकॉज आप जब अपने खुद के बॉस होते हो ना, एवरीथिंग इज ऑन योर ओन, ये सोच के अच्छा लगता है कि यार अपनी मर्जी से कर सकते हैं एवरीथिंग, पर ऐसा नहीं है. बिकॉज हाँ, अच्छा है कि आपके हाथ में होता है, बट द थिंग इज यू हैव टू बी वेरी स्ट्रिक्ट विथ योर सेल्फ, बिकॉज देर आर डेज वेन यू फील वेरी लेजी एंड यू डोंट फील लाइक डूइंग एनीथिंग, एंड ये जो पीरियड है ना, ऐसे लगता है कि एक दो दिन आराम करके ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं होता, ये खिंच जाता है बहुत लंबा, एंड इट्स लाइक
एक मिनट में इट्स लाइक अ वीक हैज गॉन एंड यू हैव डन नथिंग, और वो आपका पूरा जो मेहनत है ना उस पर पानी फेर देगा. सो यू हैव टू बी वेरी कंसिस्टेंट एज वेल एज स्ट्रिक्ट ऑन योर सेल्फ एज वेल. ट्राई टू कीप दिस, लाइक ऐसा सोचो कि आपकी जॉब है, फिक्स अ टाइम कि इस टाइम से इसके बीच में मुझे ये करना ही है, या अपना एक टू डू लिस्ट बना लो कि आज मुझे ये काम करना है, एंड द नेक्स्ट मॉर्निंग स्टार्ट डूइंग ऑल ऑफ दोज एंड टिक उस पर करते जाओ. दिस इज़ वॉट आई डू मेजरली. मेरे फोन में टू डू लिस्ट ऐसे भरी पड़ी है, नोट्स में भरी है बिल्कुल, और आई रियली लाइक डूइंग देम बिकॉज वो एक सेंस ऑफ यू नो अचीवमेंट देता है कि अच्छा मुझे ये काम करना था, ये चार काम करने थे और मैंने ये चारों कर लिए. दैट मोटिवेट्स मी अ लॉट एंड दैट कीप्स मी गोइंग. नाउ व्हेन वी यू नो जब हम लोग बिल्कुल स्टार्ट कर रहे होते हैं, वी टेंड टू सर्च अ लॉट ऑफ क्रिएटर्स, एंड टू बी ऑनेस्ट जितने क्रिएटर्स आपको दिखते हैं ना स्टार्टिंग में, वो सारे रिनोड क्रिएटर्स हैं जिन्होंने बहुत स्ट्रगल मेहनत करके एक्सपेरिमेंट करके देन वो अपनी प्रोफाइल्स को इस पॉइंट तक वो पहुँचा पाए कि कोई भी नया भी आए तो उनका प्रोफाइल तुरंत पॉपअप हो जाए. तो अगर आप उनको कॉपी करने का कोशिश करोगे ना, यू नो वॉट विल हैपन, आप भले बहुत अच्छा कर रहे हो बट बिकॉज दे आर द पीपल जो मतलब वो लोग हैं जिनको सब लोग जानते हैं, दे विल सी योर प्रोफाइल दैट यू आर जस्ट कॉपिंग सम यू नो ग्रेट क्रिएटर. दे विल नॉट इवन कंसिडर फॉलोइंग यू बिकॉज दे विल लाइक ऑब्वियसली फॉलो समबडी विद एन ओरिजिनल कॉन्टेंट दैन समबडी हु इज कॉपिंग समवन एल्स. तो ऑलवेज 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 एक्सपेरिमेंट करो अपने कॉन्टेंट के साथ एंड ट्राई टू फिगर आउट कि आपको एक्चुअली में यू नो क्या पसंद है, किस टाइप का कॉन्टेंट बनाना पसंद है, आप क्या बना सकते हो, और यू नो द थिंग दैट यू डू द बेस्ट जस्ट स्टिक टू इट. अगर आपको लिखना अच्छा लगता है, आप अच्छा लिखते हो, ठीक है, तो जस्ट कीप राइटिंग ट्रैवल स्टोरीज. पीपल विल कम बाय रीडिंग योर ट्रैवल स्टोरीज. इफ यू थिंक यू कैन क्लिक गुड पिक्चर्स, लर्न मोर स्किल्स, उसके जो यू नो प्रिंसिपल्स होते हैं फोटोग्राफी के वो सीखो, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ऑनलाइन यूट्यूब पे सीखो. एंड अगर आपको लगता है कि आप वीडियोज अच्छे बना सकते हो तो डू दैट. इफ यू थिंक यू कैन टॉक वेल, मेक टॉकेटिव वीडियोज वेयर यू शेयर योर एक्सपीरियंस और ट्रैवल स्टोरीज और एनीथिंग, जो भी आपका कुछ ना कुछ एक पॉजिटिव पॉइंट जरूर होगा, स्टिक टू दैट एंड बिल्ड दैट अप. आई जस्ट रीड दिस आउट इन केस अगर मैंने कोई पॉइंट मिस आउट कर दिया है. Apart from this, it can be anything. It can even be your editing style. It can be the way you take your pictures. It can be the way you know express your stories. It can be any damn thing. You have to find out what you do the best and make that your specialty. Now the question is how? Well, there is only one answer to this, and that is to practice. Practice and experiment with, you know, अलग अलग तरह से फोटोग्राफी करो, अलग अलग तरह से स्टोरीज बनाओ. यू नो देर आर अ लॉट ऑफ वेज. इफ यू आप कोई भी एक आर्ट ले लो, उसका कोई एक फॉर्म नहीं होता, उसके बहुत सारे फॉर्म्स होते हैं. ट्राई टू एक्सप्लोर दैम. यू नो कुछ लोग वीडियोज़ बनाते हैं जिसमें वो स्टोरी टेलिंग पर फोकस करते हैं, कुछ लोग सिनेमैटिक ऑडियो पर फोकस करते हैं, कुछ लोग फैक्ट्स पर फोकस करते हैं. So just like that, experiment with different ways and then find out what you do the best and what works for you the best and stick to it. Now the fourth point is important as per my experience, but it can be a different, you know, aapka koi aur decision bhi ho sakta hai, it's totally up to you, but I think this was important and I wish somebody told me, isliye main aapko bata rahi hu. It is to invest in a good gadget. Now, a lot of people might say that this point is not important, but I think it is, and so here is my view why I'm telling you this. You need a good gadget that has a good camera and can make decent videos and pictures. Now, you don't need to have something bada sa camera and DSLR and anything, aisa kuch nahi hai. You just have to have a nice camera or you know a nice phone that captures decent quality pictures and videos. It can be a phone, a camera, but if you can, then definitely save up and buy a decent camera before you leave your job, because when the quality as well as the content both are good, you will get more attention than what you would get for a good content with bad quality. To be honest, nobody likes watching Doordarshan nowadays. सबको एच डी चैनल सही होते हैं एंड दैट क्वाइट मेक सेंस बिकॉज जब आपको अच्छा कॉन्टेंट अच्छी क्वालिटी में मिल रहा है देन वाई वुड यू गो टू समथिंग जिसकी क्वालिटी अच्छी है, लाइक कॉन्टेंट अच्छा है बट क्वालिटी अच्छी नहीं है. सो दैट्स द होल पॉइंट. अगर आप जस्ट स्टार्ट आउट कर रहे हो, इफ़ यू हैव द मनी, लाइक इफ यू कैन सेव सम मनी, देन डू इन्वेस्ट इन अ गुड कैमरा और यू नो a good camera or a good phone. आजकल phones के भी cameras काफ़ी अच्छे होते हैं. तो invest in a good phone, और I would say invest in a cheap
but good camera. And now there are a lot of ways in which you can get cheaper cameras. मैं आगे share करूँगी, but पहले देख लेते हैं points को. You can buy cheaper cameras at first like GoPro G7X, which have amazing quality and are cheaper than the DSLR. So the मेरी मतलब मेरा point यही है कि आप job छोड़ने से पहले save करके अपना camera वगैरह खरीद लो, ताकि आपको बाद में वो you know you have the professional and you know good content. तो आप जब उसको पुट आउट करोगे, पीपल विल सी कि अरे यार इसने जस्ट स्टार्ट किया है एंड इसका कंटेंट कितना अच्छा है, तो पीपल वुड डेफिनेटली वॉच आउट टू दैट. तो दिस अभी मैं ये नहीं कह रही हूँ कि यू हैव टू बाय बिग DSLRs. मेरे जो इंस्टाग्राम पे जितनी पिक्चर्स हैं, आई थिंक 95% पिक्चर्स आर शॉट ऑन फोन. इवन दिस वीडियो दैट आई एम मेकिंग इज शॉट ऑन फोन, बट द क्वालिटी इज क्वाइट डिसेंट. इट्स नॉट एज अमेजिंग, बट इट्स डिसेंट एंड आई थिंक आई एम विजिबल प्रॉपरली एंड द पिक्चर्स आर रियली अमेजिंग. तो द ओनली पॉइंट इज दिस कि आपका जो कंटेंट है वो आपको क्लियरली दिखना चाहिए. नाउ इसके लिए लाइटिंग भी मैटर करती है, बट दैट विल बी अ होल डिफरेंट वीडियो जो मैं जिसमें आपको बताऊंगी मैं कि हाउ यू कैन यू नो बिल्ड अप अ वेरी बजट फ्रेंडली व्लॉगिंग और कैमरा सेटिंग सेटअप. तो द नेक्स्ट पॉइंट इज कि आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए. इन्वेस्ट इन अ गुड माइक. Now the mic can be any of mic, like the one I am wearing right now, this is from Boya and it's for ₹1200, so itna mehenga bhi nahi hai and quality achhi hai kafi. So you can all invest in cameras like GoPro. GoPros are really good, smooth. GoPro Hero 7, ab to 8 bhi aa gaya, but 7 is really nice, kafi smooth hai, stabilized. Aapko wo milega, wide angle bhi hai, aap usko narrow bhi kar sakte ho. So GoPros I think are really good, bahut chhota sa bhi hota hai and they are not very costly. I think 27,000 ka with the tripod abhi Amazon pe mil raha hai. And iske alawa, if you really want to invest in a nice camera, I think G7X Mark II works wonders. It's a vlogging camera, but aap still videos bhi bana sakte ho, quality bahut achhi hai. Night light mein bhi kafi achhi footage deta hai and stabilization bahut pyari hai. So these two are my recommendations from my experience. And agar aapko lagta hai ki aapke paas itna budget nahi hai, aap isme matlab ye bhi nahi khareed sakte ho, to koi problem nahi hai. You can go on OLX second hand, aapko काफ़ी अच्छी डील्स मिल सकती हैं. यू कैन गेट कैमराज फॉर लाइक 10,000-15,000. आपको ऐसे भी डील्स मिल सकते हैं अगर आप उनसे अच्छे से बार्गेन करो एंड यू नो जस्ट टॉक टू देम थ्रू, तो आपको उसमें से भी मिल जाएगा. एंड इवन इफ यू डोंट वॉन्ट टू बाय अ कैमरा, यू जस्ट वॉन्ट टू स्टार्ट आउट विद अ फोन, दैट्स रियली लाइक ऑसम. अगेन यू हैव अ लॉट ऑफ यू नो गुड कैमरा फोन्स इन द इंडस्ट्री दीज डेज. मैं जो यूज़ करती हूँ दैट इज एम आई नोट 7 प्रो और मेरे फ्रेंड का कैमरा है, मतलब मेरे फ्रेंड का फ़ोन है वो एक्चुअली, एंड इट रिटेल्स फॉर ₹10,000, दैट्स इट. और बहुत ही अच्छी पिक्चर क्वालिटी तो बहुत अच्छी है. मेरी पिक्चर्स जिस पर लोग पूछते रहते हैं कि कौन सा कैमरा, दे आर ऑल शॉट ऑन फोन. नाउ द लास्ट पॉइंट इज द मोस्ट डेंजरस पॉइंट, डेंजरस इन द सेंस कि ये क्वेश्चन इतने लोगों ने मुझसे पूछा है ना, एंड उस टाइम जब मैं कर रही थी तब भी मुझे इतना प्रॉब्लम होती थी इस चीज़ से. इट इज़ टू हाउ टू टेल योर पेरेंट्स अबाउट that you are going to leave your job and you are going to do this content creation full time. सबसे पहली बात, आसान नहीं होने वाला है मोस्टली केसेस में, बिकॉज इंडिया में कॉन्टेंट क्रिएशन यू नो और शाले से कॉन्टेंट क्रिएशन एज अ जॉब इज नॉट समथिंग दैट्स वेरी पॉपुलर एंड लाइक राइट आउट देयर, बिकॉज मोस्ट ऑफ द पीपल डोंट नो हाउ दिस वर्क्स एंड अ पेरेंट्स वुड डेफिनेटली बी वरीड अबाउट अस, बिकॉज हमारी कोई फिक्स पे नहीं होती है एंड इट्स नॉट इवन श्योर कि इस महीने मिल रहा है तो नेक्स्ट में मिलेगा कि नहीं मिलेगा. देयर इज अ पॉइंट लाइक व्हाई वुडंट दे बी वरीड अबाउट देयर किड्स. सो हियर इज माई थिंग कि द ओनली थिंग दैट यू हैव टू डू इज कि आप जब यू नो इसीलिए अगर आप जॉब के साथ साथ कर रहे हो, कीप टेलिंग दम अबाउट इट. आप किसके साथ कोलाबोरेट कर रहे हो, आपको क्या क्या अचीवमेंट्स मिल रही हैं, आपको क्या गिफ्ट्स मिल रहे हैं, आपको यू नो क्या क्या अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं, आप किसके साथ ट्रैवल करने जा रहे हो, कीप लाइक बी वेरी ओपन टू दैम अबाउट इट. अगर वो गुस्सा कर रहे हैं ना तो भी आप बताओ उनको, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे दे विल नो कि अच्छा मेरा बच्चा ये कर रहा है, उसको आप उनको आपके बारे में सब कुछ पता होगा. सो वो भले शो करें कि वो गुस्सा करें कि ये क्या कर रहे हो क्यों कर रहे हो, बट दे विल बी एट लीस्ट कि अच्छा चलो मुझे पता है. तो इन द एंड दे विल ऑल्सो भी जब आप ना बहुत फ्रीक्वेंटली ये करने लगोगे, दे विल ऑब्वियसली हैव दिस थिंग इन माइंड कि कहीं ये जॉब छोड़ के यही ना करने लगे. एंड व्हेन दैट डे कम्स कि जब आप अपने प्रॉपर्ली इस फील्ड में अपना एक रिकॉग्निशन बना लेते हो, तो फिर आप जब उनको बताओगे ना तो इट वॉन्ट बी लाइक अ बिग शॉक टू देम कि अरे ये क्या है, ये क्या हुआ अचानक से.
सो इट्स ऑलवेज बेटर कि आप उनको पहले से ही बताते रहो कि ऐसे ऐसे होता है, इसमें ऐसे पैसे मिलते हैं, इसमें यू नो ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, ऐसे लोगों से मिलने का मौका मिलता है, क्यों अच्छा लगता है, क्यों आप करना चाहते हो. बी वेरी ओपन विद देम और तब उनके लिए थोड़ा कम शॉकिंग होगा एंड इट विल बी ईजियर फॉर यू टू टेक दैट स्टेप. एंड आई थिंक काफ़ी लोगों के लिए कुछ कुछ पॉइंट्स तो हेल्पफुल ज़रूर हुए होंगे. अगर कुछ छोड़ दिया मैंने तो प्लीज़ लेट मी नो, आई विल डेफिनेटली मेक अनदर वीडियो ऑन दैट. एंड दिस वॉज द फर्स्ट वीडियो, देर आर मोर वीडियोज कमिंग. द नेक्स्ट वीडियो इज गोइंग टू बी टोटली अपॉन इंस्टाग्राम, हाउ टू बिल्ड योर सेल्फ ऑन इंस्टाग्राम, लाइक बिकॉज दैट्स माई मेन फील्ड जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था. आई थिंक इट वॉज हेल्पफुल एंड दिस वॉज इन माई वे टू से थैंक यू टू यू गाइज फॉर ऑलवेज टेकिंग बाय एंड मेकिंग मी रीच वेर आई एम टूडे. सो आई वॉन्ट टू गाइज, आई वॉन्ट यू नो to help you guys to reach your heights. And yeah, I think so we'll wrap up for the day and see you on next Sunday with another video to help you guys become good content creators. See you. And also do not forget to subscribe and like if you liked it, and share it with as many of your content creator friends so that they can also get help from this video.